Abida, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप ऐसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। हम आपको ये रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इसे डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के साथ साथ जो बेल आइकन आता है इसे और सेलेक्ट कर लेना, देखो उसका कुछ फ़ायदा रहता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। यानी कि अगर मैं सरल भाषा में बताऊँ